Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. In last class we have discussed about radius of electron in Bohr's orbit, and we have discussed that calculation in detail, and the formula for radius was, that is radius of electron in radius of Bohr's orbit, nth Bohr's orbit, that is n square h square divided by 4 pi square m z e square. This was the formula for radius of Bohr's orbit, nth Bohr's orbit. And in this class, we are going to discuss calculation of velocity of electron in the Bohr's orbit. So, how can we calculate velocity of electron in the Bohr's orbit? Suppose, ek electron revolve kar raha hai around the nucleus in a fixed orbit with velocity v, tangential velocity, and its radius b, r, and its mass is suppose m, and its charge is e. Okay, so we can obtain the velocity of electron from the relation, from the postulate of Bohr's orbit, that is angular momentum. One of the postulate of Bohr's orbit is angular momentum should be equal to integer multiple of h by 2 pi. That is, angular momentum should be quantized. It can take only integer values of h by 2 pi. We understand this postulate of Bohr's model of an atom. So, from this postulate, we can obtain the velocity of electron in the Bohr's orbit. Okay, so here we will represent mass of electron is constant, that is m. And velocity of electron in Bohr's orbit, that depends upon number of orbits. So, we can represent velocity by Vn, and radius of that orbit will be Rn. That will be equal to n h by 2 pi. Okay. Simply, velocity aap yahan se nikal sakte ho. Velocity of electron in nth Bohr's orbit, that is mass or radius ko aap right hand side mein le sakte ho. That is n h divided by 2 pi m Rn. So if you know the radius of Bohr's orbit, you can also calculate the velocity of electron in the Bohr's orbit. So this is a simple relation between velocity and other parameters, velocity and radius. If you know the radius of Bohr's orbit, you can easily calculate velocity of electron in that Bohr's orbit, because n is also known. When radius of Bohr's orbit is known, n is also known in which orbit electron is revolving. H is Planck's constant, iska value bhi hame malum hota hai, 6.63 into 10 raised to power minus 34 joule second. Aur ye do bhi constants hai, mass of electron, that is also constant, uska bhi value hame malum hota hai. And if r is not given, if radius of Bohr's orbit is not given, if agar hamare paas atomic number, if principal quantum number and atomic numbers are only given, then how can we calculate radius of Bohr's, or how can we calculate velocity of electron in Bohr's orbit? First, we have to calculate radius of Bohr's orbit. What is formula for radius of Bohr's orbit? That is, Rn is equal to n square I square divided by 4 pi square m z e square. Yahan pe aapko n ka value dalna hai, h constant hai, 4 pi ye bhi constant hai, m is mass of electron, that is also constant, and z ka value aapko lena hai, jo question mein diya gaya hoga, n and z aapko diya gaya hoga, theek hai? And e is also constant, that is charge of electron. Okay, so first you will obtain radius of electron in Bohr's orbit, and you will use that radius in this relation. In this way, you can calculate the velocity of electron in the Bohr's orbit. Okay, so we can use the radius relation of radius of Bohr's orbit. In this relation, jab hum is relation mein use karenge, we will get the velocity of electron in nth orbit, that is n h by 2 pi m. अब radius का value आप put कर सकते हो. Radius का value क्या होता है? Radius of Bohr's orbit n square h square divided by 4 pi square m z e square. This is value of radius of Bohr's orbit. So we can get from this relation velocity of electron in nth orbit, that will be equal to n h divided by 2 pi m
और ऊपर क्या है न्यूमरेटर में, एस एन स्क्वायर एच स्क्वायर, ठीक है। अब डिनोमिनेटर में जो होगा वो ऊपर जाएगा न्यूमरेटर के साथ, इंटू 4 पाई स्क्वायर एम जेड ई स्क्वायर। ओके, सो यहां पे आप कैंसिलेशन कर सकते हो, एक एन और इसका एक एन, एक एच और इसका एक एच कैंसिल हुआ, यहाँ पे एम और एम कैंसिल हो जाएगा, पाई और इसका एक पाई कैंसिल हो जाएगा, टू टूज आ फोर, ठीक है। तो वेलोसिटी किसके बराबर आ गया, वेलोसिटी विल बी इक्वल टू, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन विल बी इक्वल टू, यहाँ पे क्या क्या बचा, टू बचा एक पाई और जेड ई स्क्वायर, टू पाई जेड ई स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे कुछ बचा, दैट इज एन एच, एन एच। दिस इज रिलेशन ऑफ वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन बोर्स ऑर्बिट। यू कैन यूज दिस रिलेशन ऑल्सो, ओके। इन दिस रिलेशन यू हैव टू ओनली पुट द वैल्यू ऑफ जेड एंड एन, बाकी तो सभी कॉन्स्टेंट होते हैं, ठीक है। सो यू हैव टू यूज ओनली जेड एंड एन, यू कैन गेट द वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन दैट बोर्स ऑर्बिट, ओके। सो हियर वी हैव अ क्वेश्चन, दैट इज कैलकुलेट द रेडियस ऑफ, सॉरी कैलकुलेट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द फॉलोइंग। तो पहला पार्ट है इसमें फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड बोहर ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन। पहले हमें निकालना है कि इसमें हाइड्रोजन के फर्स्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी, सेकंड ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी, थर्ड ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी। तो फर्स्ट पार्ट, सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट करेंगे, दैट इज फर्स्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है, दैट इज जेड, तीनों में क्या है, तीनों में जेड वन है, क्योंकि हम हाइड्रोजन के लिए कर रहे हैं, ठीक है, जेड इज वन। एंड वट इज एन, वट इज वैल्यू ऑफ एन, फर्स्ट ऑर्बिट के लिए एन का वैल्यू होगा एन इज इक्वल टू वन, वेन जेड इज इक्वल टू वन एंड एन इज इक्वल टू वन, देन वट विल बी वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन विल बी, द फॉर्मूला ऑफ वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन विल बी, दैट इज टू पाई जेड ई स्क्वायर डिवाइडेड बाई एन एच, ओके। जब हम इन कॉन्स्टेंट्स का वैल्यू देते हैं, ठीक है, जैसे कि चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, प्लैंक्स कॉन्स्टेंट और पाई का वैल्यू, ठीक है, तो हमें ऑब्टेन होती है यहाँ पे एक रिलेशन, दैट इज वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड, ओके। ये रिलेशन आपको याद रखनी है, दिस विल बी द रिलेशन फॉर वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन बोर्स ऑर्बिट, और मल्टीप्लाई में होता है जेड बाय एन, यहाँ पे मैं लिखूंगा जेड बाय एन सेंटीमीटर पर सेकेंड, ओके। दिस इज वेलोसिटी ऑफ, रिलेशन ऑफ वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द बोर्स ऑर्बिट, ओके। सो इन फर्स्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन, दैट इज 2.18 इंटू 10^8, अब जेड का वैल्यू क्या है, हाइड्रोजन एटम है, दैट इज 1, और फर्स्ट ऑर्बिट में निकालना है, दैट इज 1, तो वेलोसिटी का वैल्यू क्या आएगा, 2.18 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड, दिस इज वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन फर्स्ट ऑर्बिट। ऐसे ही हम निकालेंगे सेकंड ऑर्बिट के लिए, दैट इज एन का वैल्यू इस बार 2 है और जेड का वैल्यू वही 1 है, ठीक है, एंड जेड इज इक्वल टू 1, सो वेलोसिटी विल बी इक्वल टू, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द सेकंड ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 इंटू जेड का वैल्यू क्या है, जेड बाय एन होता है ना रिलेशन में, ठीक है, तो जेड का वैल्यू 1 है और n का वैल्यू क्या है, n का वैल्यू 2 है, ठीक है, तो इसको डिवाइड करना है 2 से, तो आपको मिलेगा 2.18 इंटू 10^8 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है, दैट विल बी इक्वल टू 2.18 डिवाइड बाय 2, वो क्या आएगा 1.09 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड। दिस विल बी वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन सेकेंड ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन। एंड वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन थर्ड ऑर्बिट, दैट इज एन का वैल्यू इस बार 3 है एंड जेड का वैल्यू क्या है, वही हाइड्रोजन है, दैट इज 1, ठीक है, सो वेलोसिटी विल बी इक्वल टू, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन थर्ड ऑर्बिट, दैट विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 इंटू, अब यहाँ पे 1/2 की, सॉरी जेड क्या है, जेड 1 है और एन क्या है, एन का वैल्यू क्या है, दैट इज 3, ठीक है, तो 2.18 डिवाइडेड बाय 3 होगा यहां पे, वो बराबर आता है 7.2 इंटू 10^7 सेंटीमीटर पर सेकेंड,
दैट मीन्स अब इलेक्ट्रॉन जितना दूर जाएगा, पहले ऑर्बिट में इसकी वेलोसिटी ज्यादा होती है और सेकेंड ऑर्बिट में इसकी वेलोसिटी कम होती है, एंड इन थर्ड ऑर्बिट इट्स वेलोसिटी इज वेरी लेस. ठीक है, जितना अब इलेक्ट्रॉन दूर जाएगा एक्साइटेड स्टेट्स में जाएगा, उतनी एक्साइटेड स्टेट्स में इसकी वेलोसिटी भी कम होती जा रही है. ठीक है, सो वी विल डिस्कस सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन. सेकेंड पार्ट इज फर्स्ट एंड सेकेंड बोहर ऑर्बिट ऑफ हीलियम प्लस वन आयन. अब फर्स्ट और सेकेंड बोहर ऑर्बिट हीलियम प्लस वन आयन का देखना है. ठीक है, सो वेन वी आर टॉकिंग अबाउट हीलियम, तो हीलियम का एच ई प्लस वन, इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, जेड इज इक्वल टू टू. ओके, एंड हमें निकालना है फर्स्ट एंड सेकेंड में. फॉर एन इज इक्वल टू वन हम वेलोसिटी की रिलेशन यूज करेंगे, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन सेकेंड बोहर ऑर्बिट ऑफ हीलियम प्लस वन आयन दैट विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 जेड बाय एन. जेड का वैल्यू क्या है, टू, और एन का वैल्यू क्या है, एन का वैल्यू है वन. ओके, सो यहां पे आएगा वेलोसिटी का वैल्यू, टू को मल्टीप्लाई करेंगे, टू एट आ 16, टू वन आ 2, 3, और ये आएगा 2 2 4, 4.36 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड. दिस विल बी वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन फर्स्ट ऑर्बिट ऑफ हीलियम. एंड फॉर सेकेंड ऑर्बिट जेड वहां पे भी 2 है, एंड एन का वैल्यू क्या है, एन इज देयर दैट इज 2. तो वेलोसिटी किसके बराबर आएगा, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन दैट विल बी इक्वल टू इन सेकेंड ऑर्बिट, ये फर्स्ट ऑर्बिट था, इन सेकेंड ऑर्बिट दैट विल बी इक्वल 2.18 इंटू 10^8 इंटू जेड बाय एन. जेड का वैल्यू क्या है, 2, और एन का वैल्यू क्या है, वो भी 2 है. ठीक है, तो वेलोसिटी किसके बराबर आएगा सेकेंड ऑर्बिट में, दैट इज 2.18 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड. ओके, थर्ड पार्ट ऑफ आवर क्वेश्चन इज दैट इज थर्ड ऑर्बिट ऑफ लिथियम प्लस 2 आयन. थर्ड ऑर्बिट ऑफ लिथियम प्लस 2 आयन, सो लिथियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, लिथियम प्लस 2, दिस इज हाइड्रोजन लाइक स्पेशीज एंड बोर्स मॉडल इज ओनली एप्लीकेबल फॉर हाइड्रोजन लाइक स्पेशीज. ठीक है, ये हमने डिस्कस किया था इससे पहले. सो फॉर लिथियम व्हाट इज जेड, जेड इज इक्वल टू 3. ओके, हमें किस ऑर्बिट में निकालना है, थर्ड ऑर्बिट में निकालना है. ठीक है, तो एन का भी वैल्यू क्या है, दैट इज 3. सो वेलोसिटी क्या आएगा, वेलोसिटी विल बी इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन थर्ड ऑर्बिट ऑफ लिथियम. हम इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन थर्ड ऑर्बिट ऑफ लिथियम प्लस 2 आयन. ओके, दैट विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 इंटू जेड बाय एन. जेड का वैल्यू 3 है एंड एन का वैल्यू 3 है. ठीक है, तो ये कैंसिल हो जाएगा एंड वेलोसिटी बराबर आएगा 2.18 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड. ओके, दिस विल बी वैल्यू ऑफ वेलोसिटी इन थर्ड ऑर्बिट ऑफ लिथियम प्लस 2 आयन. ओके, एंड आवर लास्ट पार्ट इज ग्राउंड स्टेट एंड फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट. हियर वी शुड अंडरस्टैंड दीज टू टर्म्स फर्स्ट, ग्राउंड स्टेट एंड एक्साइटेड स्टेट. ग्राउंड स्टेट होता है, मैं यहाँ पे एटम की डायग्राम बनाऊंगा. ठीक है, अब कौन से एटम की बात कर रहा है, यहाँ पे बेरिलियम प्लस 3 आयन की बात कर रहा है. ठीक है, सपोज दिस इज न्यूक्लियस ऑफ बेरिलियम प्लस 3 एंड द इलेक्ट्रॉन्स आर रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस इन सर्कुलर ऑर्बिट्स, दिस इज द मॉडल ऑफ एटम. ठीक है, और ये बात कर रहा है यहाँ पे ग्राउंड स्टेट एंड फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट. ग्राउंड स्टेट का मतलब है लोवेस्ट एनर्जी स्टेट पहला ऑर्बिट होता है, दैट इज एन इज इक्वल टू 1. जब भी ग्राउंड स्टेट की बात करेगा दैट मीन्स एन का वैल्यू होगा 1, और उसके बाद जो भी स्टेट्स होते हैं इनको हम एक्साइटेड स्टेट्स कहते हैं. मतलब दूसरा जो एनर्जी लेवल होता है, दूसरा जो ऑर्बिट होता है, इसको हम कहते हैं फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, और थर्ड ऑर्बिट इज नोन एज सेकेंड एक्साइटेड स्टेट, फोर्थ ऑर्बिट इज नोन एज थर्ड एक्साइटेड स्टेट, वैसे फिफ्थ ऑर्बिट इज नोन एज फोर्थ एक्साइटेड स्टेट, सिक्स्थ ऑर्बिट इज नोन एज फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट, एंड सिक्स्थ ऑर्बिट इज नोन एज फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट. ओके, ठीक है, सो एक्साइटेड स्टेट, सपोज अगर ग्राउंड स्टेट की बात कर रहा होगा दैट मीन्स एन इज इक्वल वन, एंड इफ वी आर टॉकिंग अबाउट एक्साइटेड स्टेट तो इसको हम फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट कहते हैं. दूसरे ऑर्बिट को, ठीक है, एन इज इक्वल टू 2 को फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, एन इज इक्वल टू 3 को हम सेकेंड एक्साइटेड स्टेट. सो जब बात करेगा किसी भी एक्साइटेड स्टेट की, यहाँ पे सेकेंड एक्साइटेड स्टेट की बात हो रही है, दैट मीन्स एन का वैल्यू क्या है,
सेकेंड दैट इज 2+1, ठीक है। अब यहां पे फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट की बात कर रहा है, फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है वो ऑर्बिट कौन सा है, सिक्स्थ वाला ऑर्बिट है, दैट इज फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट। सिंपली आप काम कीजिएगा शॉर्टकट से, फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट की बात कर रहा है, दैट मीन्स 5+1 होगा n, n विल बी 5+1, दैट इज 6, ओके। अब हम कर सकते हैं ना, सो वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन फोर्थ पार्ट, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन पहले ग्राउंड स्टेट में देखेंगे, ग्राउंड स्टेट में क्या होगा, n इज इक्वल टू 1 और हमारे पास आयन कौन है, दैट इज बेरिलियम +3 आयन, ओके। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, Z इज 4, ओके। सो वेलोसिटी विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 इंटू जेड बाय एन, जेड क्या है यहाँ पे 4 डिवाइडेड बाय एन है 1, ओके। सो वी विल बी हैविंग अ वैल्यू ऑफ वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन दैट इज 2.18 इंटू 4, सीधे करेंगे मल्टीप्लाई, दैट विल बी इक्वल टू 8.72 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड। दिस इज वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन ग्राउंड स्टेट, दैट इज एन इज इक्वल टू 1 ऑफ बेरिलियम +3 आयन। एंड वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, अब फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट में निकालना है, फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट का मतलब है एन विल बी 5+1 दैट इज 6 एंड जेड, जेड तो वही रहेगा, हम बी +3 का आयन, +3 आयन का ही निकाल रहे हैं, दैट इज जेड इज इक्वल टू 4। सो वेलोसिटी विल बी इक्वल टू 2.18 इंटू 10^8 एंड जेड बाय एन, जेड क्या है, दैट इज 4 डिवाइडेड बाय एन क्या है, एन इज 6, ओके। सो विल गेट द वैल्यूज 2 2 4, 2 3 6, 2.18 इंटू 2/3, दैट विल बी वेलोसिटी विल बी इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन दैट इज 1.44 इंटू 10^8 सेंटीमीटर पर सेकेंड। दिस विल बी वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट दैट इज 6th ऑर्बिट ऑफ बेरिलियम +3 आयन, ओके। Now we can have a question like this, that is question in terms of ratios. Calculate ratio of velocity of electron of 5th Bohr orbit of beryllium +3 ion to 3rd Bohr orbit of helium plus ion. Okay, हमें ratio निकालना है, जब भी ratio का question होगा तो सीधे हम क्या करेंगे, इन दोनों के velocities का ratio लेंगे, that is velocity of electron, पहला कौन सा है, that is velocity of electron, 5th, velocity of 5th Bohr orbit of beryllium +3 ion, beryllium +3 ion, we can represent this, ऐसे इसको represent कर सकते हैं, and किसके साथ ratio लेना है, 3rd Bohr orbit of helium plus ion, that is 3rd Bohr orbit, V3 of helium plus ion, helium plus 1 ion, okay, कैसे निकालेंगे velocity, formula हमें पता है, इसका मालूम है 2.18 into 10^8 into Z by N, अब जड़ का वैल्यू क्या है, बेरिलियम, बेरिलियम का वैल्यू, बेरिलियम के, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर होता है 4, दैट इज जेड इज इक्वल 4 और एन कौन सा है, फिफ्थ ऑर्बिट में निकालना है, डिवाइडेड बाय, और यहाँ पे 2.18 इंटू 10^8 और हीलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 2 होता है, डिवाइडेड बाय ऑर्बिट कौन सा है, थर्ड ऑर्बिट है, ठीक है। अब 2.18 इंटू 10^8, 2.18 इंटू 10^8 कैंसिल हो जाएगा, अब यहाँ पे रहेगा 4/5 डिवाइडेड बाय 2/3, जब ये ऊपर जाएगा तो ये बनेगा 3/2, ओके। तो हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, 2 2 4, अब ये बनेगा 2 3 6 डिवाइडेड बाय 5, दैट इज रेशियो इनका निकलेगा 6/5, 6:5, ओके, दिस विल बी रेशियो। अब हमें हमेशा ये सिंपल टाइप ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे नहीं मिल सकते हैं, कभी कभी क्वेश्चंस मिल सकते हैं वेलोसिटी के ऊपर, वेलोसिटी के रिलेशन पे हमें क्वेश्चंस मिल सकते हैं, दैट इज हमें अगर वेलोसिटी आपने निकाली, आपको सिंपली वेलोसिटी नहीं निकालनी होगी, आपको क्वेश्चन में पूछेगा मोमेंट निकाल के दो, मोमेंटम निकाल के दो, ठीक है, मोमेंटम, यू हैव टू कैलकुलेट मोमेंटम, अगर आपको वेलोसिटी मालूम है देन यू कैन कैलकुलेट मोमेंटम, दैट इज मास इनटू velocity, mass of electron into velocity, and they can also ask a question related to angular momentum, you have to find angular momentum, so
if you know the velocity of electron in orbit, you can find the angular momentum of electron. एंगुलर मोमेंटम का वैल्यू क्या होता है एम वी आर. ओके, और कभी पूछ सकता है एनर्जी निकाल के दो, काइनेटिक एनर्जी. काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है 1/2 एम वी स्क्वायर. आपको वेलोसिटी मालूम है, यू कैन इजीली कैलकुलेट काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन. एंड कभी आपको ग्राफ्स के बारे में पूछ सकता है, ठीक है. ग्राफ्स, एज वी नो ऑलरेडी रिलेशन, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन किसके बराबर होता है 2.18 इंटू 10^8 जेड बाई एन. अब यहाँ पे कौन कौन सी वेरिएशन हमें मिल सकती है, वी कैन हैव ए वेरिएशन बिटवीन वेलोसिटी वर्सेस 1/n, वेलोसिटी वर्सेस 1/n, इन दोनों में रिलेशन देख सकते हैं हम, ठीक है. वी कैन हैव ए वेरिएशन बिटवीन वेलोसिटी वर्सेस जेड, ठीक है. वेलोसिटी वर्सेस जेड, दैट इज एटॉमिक नंबर. वी कैन हैव अ वेरिएशन, वी कैन शो द वेरिएशन बिटवीन वेलोसिटी वर्सेस एन, दैट इज वेलोसिटी वर्सेस एन. एन इज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. ओके, सॉरी, एल इज ऑर्बिट नंबर, या वी कैन से ऑल्सो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है. अब अगर वेरिएशन हमें देखना होगा, फर्स्ट वेरिएशन दैट इज वेलोसिटी वर्सेस 1/n, दिस इज वेलोसिटी एक्सिस एंड दिस इज 1/n एक्सिस. एज वी कैन सी फ्रॉम द रिलेशन, वेलोसिटी अगर मैं 2.18 जेड को भी इसके साथ निकालूंगा, देन इट विल बी कॉन्स्टेंट, इट विल बिकम अ कॉन्स्टेंट, एंड वी विल बी हैविंग अ रिलेशन बिटवीन वेलोसिटी एंड 1/n. देन एट दैट टाइम वेलोसिटी विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/n. वेलोसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/n, तो डायरेक्ट प्रोपोर्शनलिटी ग्राफ का, इसका ग्राफ क्या आएगा, इट विल स्टार्ट फ्रॉम ओरिजिन एंड विल बी अ स्ट्रेट line, because velocity is directly proportional to 1/n. Okay, now we can see relation between velocity and z, that is velocity and atomic number. We will represent velocity on y axis and atomic number on x axis. What will be relation between velocity and atomic number? As from relation we can see, velocity अगर मैं यहाँ पे n को भी यहाँ कॉन्स्टेंट के साथ बाहर निकालूंगा, ये बनेगा 2.18 इंटू 10^8 डिवाइडेड बाय n, और अब ये कॉन्स्टेंट बन गया, एंड दिस विल बिकम वेलोसिटी इज इक्वल टू, हम लिख सकते हैं वेलोसिटी इज इक्वल टू सम कॉन्स्टेंट, इसको m नाम रखेंगे, ठीक है, कॉन्स्टेंट इंटू 1/n. सो वी आर सीइंग, सॉरी, कॉन्स्टेंट इंटू z, बिकॉज वी आर रिलेशन बिटवीन वेलोसिटी एंड एटॉमिक नंबर. तो यहाँ पे भी कौन सी इक्वेशन बन गई, इक्वेशन ऑफ ए स्ट्रेट लाइन, दैट इज वाई इज इक्वल टू एम एक्स, एम स्लोप है एंड वाई इज इक्वल टू एम एक्स, दिस इज इक्वेशन फॉर स्ट्रेट लाइन. सो यहाँ पे भी ग्राफ स्ट्रेट लाइन ही आएगा, ठीक है, आ गया समझ. नाउ वी कैन हैव अ थर्ड टाइप ऑफ वेरिएशन, दैट इज वेरिएशन बिटवीन वेलोसिटी एंड एन. ओके, इफ यू रिप्रेजेंट वेलोसिटी ऑन वाई एक्सिस एंड एन ऑन एक्स एक्सिस, एन इज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. So what is the variation? What will be the variation? From relation we can see velocity is equal to 2.18 into 10^8 z. इसको z को भी बाहर निकालेंगे, ठीक है. अब क्या रहेगा यहाँ पे, अब रहेगा velocity is equal to, हम लिख सकते हैं velocity will be equal to, अब constant 2.18 into 10^8 into z, इसको हम constant बनाएंगे, इस constant का नाम m रखेंगे, और यहाँ पे अब रहेगा 1/n. So we are लुकिंग फॉर वेरिएशन बिटवीन वेलोसिटी एंड एन, ठीक है. तो यहाँ पे हमें कौन सी इक्वेशन मिल गई, वाई इज इक्वल टू एम इंटू 1/x, दिस इज इक्वेशन फॉर रेक्टेंगुलर पैराबोला, एंड हियर वी विल ऑब्टेन द ग्राफ, कौन सा टाइप ऑफ ग्राफ, दैट इज रेक्टेंगुलर पैराबोला. ओके, ठीक है, इसका वैल्यू बढ़ेगा, इसका वैल्यू कम हो जाएगा, इसका वैल्यू कम हो जाएगा, इसका वैल्यू इंक्रीज होगा, ठीक है. This graph is known as rectangular parabola. Okay, so these are some graphs related to the topic. Okay.